सकाळू सकाळू जयपुर भाव कि ड्रग्स इन्स्पेक्टर नेतृत्व में गोटे टीम आज भोर 5टारू जयपुर सहर लिंगराज नगर जी बिक्री कर गणपति होमियो दुकान तांको घरे चढ़ाऊ कराइला जहाँकि इलीगाली भाव बेआईन करक्स रखा जाइए जहाँकि ड्रग्स इन्स्पेक्टर कहवा कथा कि जो करक्स जो रखा जाइए 40% अल्कोहल रही तो जोपुर भाव जो परमिशन जो नहीं से होमियोपैथी औषध बिक्री करने तारी मध्य ये जिनस बिक्री कर द्वारा कि कागजपत्र जांच कला बेल कौन खाप खो ना जो द्वारा कि बर्तमान आणिक बर्तमान अटक रखा जाइए जयपुर जो परिमाण कथा आम जहाँ देखुलू पखापाखि 30 ରୁ 40 कार्टून बर्तमान जयपुर टाउन थाना गणा जाइए ड्रग्स इन्स्पेक्टर नेतृत्व में जहाँकि सकाळू सकाळू घरे जोटा कि लाइसेंस ना घरे महजूद रखते विपुल परिमाण जेहेतु आम भिजुआल्स बाहर नहीं भितर को तो एलाउ करा नाला किंतु घर मध्य बहुत विपुल परिमाण रही जहाँकि जयपुर समस्त कोरापुट जिलार विभिन्न स्थान को ये ही जिनस पठाती जहाँ सुराक पाइक गतकाली जो सुनाबेड़ा चढ़ाऊ होता से सुराक पाई आज भोर भोर ड्रग्स इन्स्पेक्टर नेतृत्व में जयपुर पुलिस टाउन पुलिस और सदर पुलिस एक टीम जाइए से चढ़ाऊ करते जो द्वारा कि किसी परिमाण मिली तो बर्तमान काउंट करा जाए ड्रग्स इन्स्पेक्टर केते परिमाण एपर्यंत प्रतिक्रिया देना किंतु आहरी खंतालेसी चलती ये कोपट भाव लिंक रही आपको ये मेडिसिन जो होमियोपैथी मेडिसिन कह डॉक्टर कोटा को प्रेस्क्राइब कर सब दिग को तदंत कर सहित जयपुर टाउन में आउ कौटी कौटी एपरी बिक्री होची तार इनक्वारी चलती बर्तमान।